प्रोजेक्टर है हुआ है। कोई भी छेड़छाड़ न करें और ना ही डीजे ऑपरेटर और डीजे मालिक के साथ कोई बदसलूकी करें। हम आप लोगों के मनोरंजन के लिए ही आए हैं। न्यू साउंड प्लस म्यूजिक कोरोल्दा मरिस्ता से। जब भी कोई पूछे तो मेरी पहचान बता देना। बाद में कोई पूछे तो डीजे वाला कौन था तो छाती ठोक के मेरा नाम बता देना। डीजे BM रिमिक्स 7 बजे से। जब हमको प्यार है न्यू साउंड प्लस म्यूजिक कहते हैं। इंसान हूं जो ठान लेता हूं उसे पूरा करने के लिए अपनी जिंदगी दांव पर लगा देता हूं, सोचता तक नहीं। और आज जनता मुझे उस कुर्सी पर देखना चाहती है। लिया बजाएगी लेकिन मेरी बातों पर सीटियां बजाएगी। न्यू साउंड प्लस म्यूजिक कोरोल्दा मरिस्ता से।